Welcome to Mamsam India. For future updates, subscribe my channel, hit the bell icon and become a part of this family. Thank you. हेलो माय लवली फैमिली, बहुत टाइम के बाद आप लोगों से मिल रही है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए ये सारी बातें हम बाद में करेंगे, पहले हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। वेलकम टू ममसम इंडिया। अच्छा पेरेंट्स, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, क्योंकि अभी विंटर्स आ गई हैं तो आपको ये सीरीज़ एंड तक फॉलो करनी है। 7-8 वीडियोस बनेंगे इस सीरीज़ के अंदर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको वीडियो के बारे में बता देती हूँ, क्योंकि मैं एक सीरीज़ में इसे बना रही हूँ। तो सीरीज़ का आज पार्ट 1 है। तो इसके अंदर मैं आपको बता रही हूँ ऑयल और पोटली बनाना। ये ऑयल और पोटली बच्चों की सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, कफ, कोल्ड सब में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। मैं बता देती हूँ, ऑयल बनाते वक्त मैंने एक चीज़ बहुत अच्छे से ध्यान में रखी है, वो है हाइजीन का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। और जब आप ऑयल बना रहे हैं तो या तो गीले बर्तन ना लें, और ना ही जब उसको स्टोर कर रहे हैं तो वो आपका पैन या बर्तन गीला नहीं होना चाहिए। तो चलिए मैं थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देती हूँ। ये ऑयल जो हम बना रहे हैं, ये हम बना रहे हैं सरसों के तेल में, और इसके साथ में हम 2 मैजिकल इंग्रेडिएंट्स और ले रहे हैं। ये ऑयल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है बच्चों के चेस्ट कंजक्शन में, और बच्चों की नोज़ अगर बंद हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, नोज़ बंद होने की वजह से कान बंद हो जाते हैं बच्चों के, तो ये सारी चीज़ों के लिए, खांसी हो रही है, ज़ुकाम हो रही है, सर्दी उन्हें लग रही है, सब के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। आप रात को सोते समय, मैं रात को इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये जब आप बच्चों को एक्सपोज ना हो, एयर कांटेक्ट में ना आए, उसी टाइम पे लगाएं तो बहुत अच्छा इफेक्ट देगा। अदरवाइज़ आप ऑयल लगा देंगे, बच्चे घूमेंगे तो वो सर्दी के अंदर इफेक्ट नहीं देगा। तो आपको बच्चों की हथेलियों पे, कान के पीछे, और चेस्ट पे, बैक, और पैरों के पगतले जिनको हम बोलते हैं, तो इन जगहों पे लगा के, और रब नहीं करना है बहुत ज़ोर से, बस उनको ऐसे हल्का सा लगा के और छोड़ देना है। हाथों में आप उनको मिटन्स पहना दें, पैरों में सॉक्स पहना दें, और चेस्ट वगैरह कवर कर दें। और इस चीज़ का ध्यान रखें कि बच्चे आँखों में या कहीं पे लगा ना लें, इसलिए मैंने बोला कि आप ये सब पहना के उन्हें और फिर सुलाएं। अगर बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे हैं, बड़े बच्चे हैं तो आप उन्हें कवर कर सकते हैं, और अगर आपको लग रहा है कि वो कवर नहीं होते हैं, रात को हटा देते रज़ाई वगैरह, जैसे हनु करता है, वो ना तो रज़ाई लगाता है, ओढ़ता है, ना कुछ भी नहीं, वो सब हटा देता है, कंबल वगैरह सब हटा देता है। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि उन्हें सॉक्स पहना दें, तो जिससे वो क्या है, थोड़ी बहुत उनमें गर्माहट जाती रहे। पोटली क्या करेगी, नेक्स्ट मैं बना रही हूँ पोटली क्या करेगी, जब बच्चे रात को सो रहे हैं और आपने ऑयल लगा दिया है, वो ऑयल अपना इफेक्ट कर रहा है, और पोटली बना के आपको रखनी है उनके तकिए के नीचे। जो भी पिलो वो लगा रहे हैं उसके नीचे आपको रखनी सकते हैं, मतलब आपको जैसे भी कंफर्टेबल हो, उनके आसपास ही होनी चाहिए वो पोटली। तो वो पोटली जैसे ही आप रखेंगे तो वो भी है अपनी अरोमा, गरम पोटली, जैसे मैंने उसमें वीडियो में बताया हुआ, आप वीडियो देखें एंड तक। गरम पोटली आप जैसे ही रखेंगे वो अपनी अरोमा रिलीज़ करेगी, बॉडी के अंदर जो ऑयल लगाया है वो अपना इफेक्ट करेगा। तो ये जब डबल इफेक्ट बच्चों के ऊपर होगा तो वो बेस्ट रिजल्ट देगा, और आप देखेंगे 2 या 3 दिन में बच्चों का कफ, कोल्ड सब खत्म हो जाएगा। मोस्टली छोटे बच्चों में कंजक्शन की प्रॉब्लम होती है, डेली आप देखेंगे अपने बच्चों की पॉटी में कि उनको पूरा म्यूकस निकल रहा है। तो अब आप देखेंगे ऑयल कैसे बनाना है। ऑयल बनाने के लिए गैस को ऑन करेंगे और उसके ऊपर एक पैन रखेंगे। पैन रख के उसके अंदर हम थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड करेंगे। मतलब आपको अपने अकॉर्डिंग देखना है कि आपको 7 दिन का बनाना है कि 1 महीने के अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी क्लोव यानी लहसुन की कुलियाँ, थोड़ी सी 3-4 हम इसमें डाल देंगे और गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद में हम थोड़ा सा उसे लाइट ब्राउन होने देंगे, और उसके अंदर हम ऐड करेंगे अजवाइन की 1 चम्मच। मेरी स्पून काफ़ी बड़ी है इसलिए मैंने 1/4 ली है उसकी, आप 1 फुल टीस्पून ले सकते हैं। अब हम इसे थोड़ा सा पकने देंगे, थोड़ा सा हिला के, और इसे पकने देंगे। दोनों अच्छे से पक जाएंगे। देखेंगे आप लहसुन का कलर डार्क ब्राउन हो गया है और हमारा ऑयल ऑलमोस्ट रेडी है। थोड़ा सा और इसे हम पकने देंगे। बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, इसलिए ज़रूर से एक बार ट्राई करें बनाकर, आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत बेनिफिट लगेगा। बच्चों को दवाई देने से तो मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, ट्राई करने में क्या जाता है, तो आप ट्राई करके एक बार ज़रूर देखें। सो हमारा ऑयल ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसे ठंडा करने के लिए साइड में रख देंगे, और उसके बाद में हम बनाएंगे अपनी पोटली के लिए। तो सेकंड हमारी पोटली की हम तैयारी कर रहे हैं। उसके लिए हमने गैस ऑन कर दी है। ऑन करके हमने पैन रखा है। पैन के अंदर अब हम डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन, अगेन 1 टीस्पून,
अजवाइन डालने के बाद में अब हम इसे थोड़ा सा हिलाएंगे, मिक्स करेंगे ताकि वो थोड़ी गर्म हो जाए, सिक जाएगी अजवाइन। उसके बाद में हम इसके अंदर ऐड करेंगे 2 to 3 या अपने अकॉर्डिंग 4-5 जितनी आपको क्लोव्स डालनी है, लेकिन ज़्यादा ना डालें क्योंकि क्लोव्स बहुत ज़्यादा गर्म होती है, उससे एलर्जी भी हो सकती है बच्चों को, इसलिए 4-5 क्लोव से ज़्यादा ना डालें। तो हमने इसके अंदर थोड़ा सा कूट के क्लोव को और वो उसके अंदर हमने डाल के अब गैस को बंद कर दिए। थोड़ा मिक्स कर लें और थोड़ी उसकी फ्रेग्रेंस निकलने दें, मतलब जो उसकी खुशबू होती है ना, आप जब बनाएंगे ना आपको खुद को लगेगा कि यार पूरे घर में अजवाइन और लहसुन की बहुत ही धीमी और बहुत ही अच्छी वाली फ्रेग्रेंस पूरे घर में हो गई है। इससे क्या होगा कि आप लोगों की भी कफ कोल्ड बहुत अच्छे से ठीक हो जाएगी। अगर किसी को हल्का सा भी हो रही है, वो जो उसकी अरोमा निकलेगी वो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल है, मदर्स के लिए भी। सो हमारा ये रेडी हो गई है पोटली के लिए। अब हम कपड़ा लेंगे, कपड़ा लेकर अब हम इसके अंदर ये जो हमने मिक्सचर बनाया है वो डाल लेंगे। थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, ठंडा मिक्सचर नहीं होना चाहिए। जैसे ही बनाए वैसे ही कपड़े पे रख के और इसे हम रेडी कर लें। अब हम इसको फोल्ड करेंगे, डबल ट्रिपल फोल्ड में कपड़े में हम इसको करेंगे क्योंकि ये डायरेक्ट बच्चे की स्किन पे टच नहीं होना चाहिए, तो इसका हम ध्यान रखें। और एक बात, हम इस पोटली को 2 से 3 बार इसको गरम तवे पे सेक के और यूज़ कर सकते हैं। बच्चों को वापस से उनके पिलो के नीचे रख सकते हैं। डेली आप ऐसा कर सकते हैं, हर दूसरे तीसरे दिन में भी कर सकते हैं, तो उनको और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इसका। तो ये हमारी पोटली हो गई है रेडी। और ऐसे ही आप ट्राई करें पोटली या फिर ऑयल बनाने का, दोनों चीज़ें बना के दोनों साथ में अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे 2-3 डेज़ में बच्चों की कफ कोल्ड एकदम ठीक हो गई है, म्यूकस ठीक हो गया है। बच्चों के पॉटी के साथ में आपको म्यूकस दिखेगा खुद निकलते हुए कि कैसे निकल रहा है म्यूकस। मैं एक स्टील के कंटेनर में एक बाउल में इसे भर के रख रही हूँ। जब मुझे इसे यूज़ करना होगा मैं इसे छान लूँगी और इसे मैं यूज़ करूँगी। छान के मैं इसी बाउल में रखूँगी ताकि मैं इसे बार बार में गर्म कर सकूँ और रीयूज़ कर सकूँ। और इसे ढक के रखें ताकि इसकी अरोमा कहीं जाए ना, उड़े ना ज़्यादा, और आपको ज़्यादा बेनिफिट्स मिल सके। प्लीज़ ट्राई करके देखें, प्लीज़ ऐसे ट्राई करके देख सकते हैं। और एक और चीज़, आप इसके अंदर दाना मेथी भी ऐड कर सकते हैं, वो ऑप्शनल है, कम्प्लीटली आपके ऊपर चॉइस है। ऑयल में आप दाना मेथी भी डाल सकते हैं, बट मैं नहीं यूज़ कर रही हूँ इसलिए मैंने इसके बारे में नहीं बताया है। अदरवाइज़ ये भी एक ऑप्शन है कि आप ऑयल के अंदर दाना मेथी डाल सकते हैं। मैंने कभी हनु पे यूज़ नहीं किया है और मुझे इससे ही काफ़ी बेनिफिट मिला है, इसलिए मुझे ज़रूरत लगी नहीं। बस आप ऐसे ही इसे रखिए और यूज़ कर सकते हैं। ट्राई करके देखें और ज़रूर शेयर करें। प्लीज़ आप भी अप्लाई करें एंड औरों के साथ भी शेयर करें। प्लीज़ सजेस्ट करें लोगों को मेरे चैनल के लिए, और ताकि मैं आप लोगों की मदद कर सकूं और उन लोगों की मदद हो सके। सो प्लीज़ वीडियो ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वो जो रेड सब्सक्राइब का बटन है उसे प्रेस कर दें और बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि औरों तक भी इंफॉर्मेशन पहुंच सके। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ममसम इंडिया को फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ऐसे ही ममसम परिवार के साथ जुड़े रहें। थैंक यू।